तो नमस्कार साथियों, गुप्ता स्वाद ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज का मौसम कितना सुहावना है, ऐसे में तो मन करता है कुछ गर्मा गर्म हो जाए, क्योंकि आज का मौसम ऐसा है कि मानो शाम हो रही है। तो साथियों, कल का मौसम कितना सुहावना था और आज भी उससे अधिक जो है सुहावना मौसम है। आप सभी देख सकते हैं, हल्की हल्की बारिश हो रही है, हल्की हल्की ठंडक हो रही है। आप सभी साथी देख सकते हैं किस प्रकार का मौसम है और इस मौसम में हमारे यहाँ गुप्ता स्वाद में आप विजिट करें और गर्मा गर्म स्पेशल आलू टिक्की आप सभी लोग खाएं।